है ये हम सभी जानते हैं, मगर तरबूज खाने का सही समय और तरीका क्या है ये हमें जानने की जरूरत है, वरना इसके दुष्परिणाम भी हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि तरबूज खाने का सही समय क्या है। तो आपको बता दें कि रात में तरबूज का सेवन नहीं करना चाहिए। रात में तरबूज को पचाना मुश्किल है और इससे आंतों में जलन पैदा हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि रात में हमारी पाचन क्रिया दिन की तुलना में धीमी हो जाती है। जैसा कि एक कहावत कही गई है कि एक राजा की तरह अपना नाश्ता खाओ, एक राजकुमार की तरह दोपहर का भोजन और एक